Good morning, friends. It's a Sunday morning, and to develop the fun of today's ride, I have with me is the all new 2019 Triumph Street Twin. The new Street Twin is better performing, better looking, and even more fun to ride. Everything about the new Street Twin is designed to deliver maximum enjoyment. Representing a major step forward for Triumph's most successful custom classic, this new generation brings more torque-rich Bonneville power, high-specification equipment for more control and comfort, new first-in-class technology, and more premium style. In addition, there's maximum customizing capability for riders looking to add to the authentic character of modern classic. That's world-renowned for its accessible all-round performance, usability, riding feel, and timeless iconic style. The LCD multifunctional instrument pack now comes with analog speedometer, engine RPM, odometer, gear position indicator, fuel gauge, range to empty indication, service indicator, digital clock, 2 trip meter, average and current fuel consumption display, traction control status display, TPMS ready, heated grip ready, controlled by a handlebar mounted scroll button. The engine of new Street Twin gets a significant power boost of 18%. While the previous model made 54 bhp of maximum power at 5400 rpm, the 2019 Street Twin engine makes 64 bhp at 7500 rpm. The new Street Twin makes the same torque, but it kicks in later at 3800 rpm compared to the torque peaking at 3230 rpm on the earlier model. The torque of the new model continues through a wider power band, so there's more thrust, more grunt, and feels brawnier and throttlier at the rapes climb. The updated Street Twin certainly feels like a different bike. The changes to the engine and electronics have given the Street Twin more spunk and livelier character. One can comfortably sit at 100 km/h with the rev counter needling 3200 rpm. There's more pull, more grunt across the revs, and up to 5500 and above, the motor keeps the rider entertained. Hey guys, I just took a ride of 20 kilometers from Bhubaneswar to Pipli, and till now my experience with this bike is very good. Braking बहुत अच्छा है, Brembo के brakes दिए हुए हैं इसमें. Acceleration भी अच्छा है, जबकि नई bike है तो इसको 4000 rpm के ऊपर मैं नहीं लेके जा पा रहा हूँ. तो daily commuting के लिए बहुत अच्छी bike है, 900 cc की engine है. कुछ नए फीचर्स हैं जो मैं आगे बताऊंगा आपको वीडियो में. फिलहाल अभी मैं जा रहा हूं पूरी, वहां तक पहले पहुंच जाता हूं. माय ग्रुप इज लाइक अहेड ऑफ मी, मैं बहुत ही पीछे रह गया हूं. पहुंचने वाले बता पाऊंगा कि ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा था, एंड यस बाइक की डिटेल्स एंड स्पेसिफिकेशंस आपको मैं बता दूंगा थोड़ी देर. Okay guys, now we have the 2019 Triumph Street Twin with us. So we have Sujit with us to explain the features and specifications of the bike today. Sujit, please. Hello, tell us. Guys, here we go. Ye dekho, ye on hogi bike. So this is the all new Street Twin, having more power, more comfort. जैसे कि आप देख सकते हैं पहले Street Twin में आपको riding modes नहीं मिली थी. अभी ये नई वाली में आपको दो राइडिंग मोड्स मिल रही है. ये रहा आपका राइडिंग मोड का स्विच इट, देन यू विल गेट टू रेन मोड. भी देख सकते हैं यहाँ पे, ये अभी रेन मोड दिखा रहा है. ये रेन मोड का काम ये होता है कि जैसे कि आप रोड मोड में गाड़ी में फुल पावर रहता है, एंड ये रेन मोड में गाड़ी का पावर थोड़ा लीनियर रह जाता है. लाइक आप जितना भी थ्रॉटल दबाएं
लेकिन गाड़ी का स्पीड अपने हिसाब से लिमिट के हिसाब से हो जाता है। ये रहा आपका इंफॉर्मेशन स्विच, दिस इज द ट्रिप टू एंड फ्यूल एफिशिएंसी एंड ये आपका फ्यूल रेंज है कितना किलोमीटर जाएगा इसमें। देन ये रहा आपका टाइम, ये आपका RPM, ये रहा ट्रैक्शन कंट्रोल स्विच ऑन करने के लिए, स्विच ऑफ करने के लिए। तो बेसिकली ये रहता है कि आप ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ करने से भी या आप जब स्विच नॉर्मली ऑन करते की ऑन करते तो वो बेसिक ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ही रहता है इसमें, सो यू हैव टू स्विच इट ऑफ। देन ये आपका गया, इसको ऑफ करने के लिए आपको इसको इन्फॉर्मेशन स्विच को दबाना पड़ता है। तो नाउ सी ये ऑफ हो गया। तो बेसिकली हमको ये आई स्विच जब TC मोड में ऑन होता है वो आपको ये दबा के कुछ 2 सेकंड के लिए होल्ड करके रखने से ये ऑफ हो जाता है ट्रैक्शन। फिर जब आप बाइक ऑफ कर देते हैं एंड देन अगेन यू स्विच इट ऑन तो ट्रैक्शन ऑटोमेटिकली ऑन हो जाते हैं। सो इसके जो अभी क्लच लीवर है ये भी एडजस्टेबल है, 1, 2, 3, 4 करके आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। देन वी हैव ब्रेक लीवर 2 जो भी एडजस्टेबल है इसको भी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। 1, 2, 3, 4 ब्रेक ऑयल, सो यहाँ से आपका ब्रेक ऑयल का लेवल आपको पता लग जाता है। नई वाली स्ट्रीट ट्विन में दिस बाइक कम्स विद द न्यू ब्रेम्बो ब्रेक्स, पहले ये निसिन की आती थी। निसिन की ब्रेक कैलिपर्स थी। यस, सो इन दिस बाइक वी हैव ब्रेम्बो ब्रेक कैलिपर्स। नाउ दिस वन विद मोर पावर, लाइक पहली वाली में आपको 55 PS पावर रहती थी, नई वाली में आपको 65 PS पावर मिलेंगे एंड इसका वेट अभी हल्की हो गई 2 kg। जैसे कि हमको पता है ट्राइम की जो स्ट्रिक्ट ट्विन है इसमें बॉनविल फैमिली को ही बिलोंग करती है बेसिकली ये बाइक। इसकी जो इंजन है 900cc की पैरेलल ट्विन इंजन है। सो ट्राइम स्ट्रिक्ट ट्विन कम्स विद द 900cc पैरेलल ट्विन इंजन विच इज़ लिक्विड कूल्ड एंड हाई टॉक। वी टुक इट फॉर 100 किलोमीटर राइड और बहुत ही स्मूथ है, बहुत ही प्यारी है, हम्स वगैरह में, स्पीड ब्रेकर्स वगैरह में आराम से जाती है बाइक। तो ये वाली जो स्ट्रीट ट्विन बाइक है इसमें टोटल 140 एक्सेसरीज कस्टमाइजेशन करने के लिए आती हैं इसमें। सो यू कैन विजिट द ट्राइम्स वेबसाइट और यू कैन विजिट एनी नियर शोरूम ऑफ योर लोकेलिटी जहां आपको इसके सारे एक्सेसरीज पता चल जाएंगे। यहां से एग्जॉस्ट से लेके हर चीज़ आप कस्टमाइज कर सकते हैं अपने हिसाब से विद एन एक्स्ट्रा प्राइस ऑफकोर्स। स्ट्रीट ट्विन कम्स विथ न्यू कलर, दिस इज कॉल्ड आयरन स्टोन और इसके नए ग्राफिक्स यहाँ पे आए हुए हैं स्ट्रीट ट्विन, दिस इज काइंड ऑफ मॉडर्न क्लासिक। सो गाइस आई एम सुजीत हियर। सो ये रही आपकी नई वाली स्ट्रीट ट्विन जो इसकी कंप्लीट रिव्यू आपको लक्ष्मीकांत प्रधान ने पूरे बता दिए। सो नाउ यू कैन हैव योर टेस्ट राइड इन नियर शोरूम लाइक आवर ट्रायम्फ भुवनेश्वर विच इज़ नियर पहाल एंड कम विथ योर शूज एंड लाइसेंस, जस्ट हैव अ टेस्ट राइड एंड एन्जॉय द ऑल न्यू स्ट्रीट ट्विन। एंड व्हाट ऑल बाइक्स डू यू हैव एट योर शोरूम राइट नाउ फॉर टेस्ट राइडिंग? राइट नाउ वी हैव स्ट्रीट ट्रिपल RS, Tiger 800 XRX, the all new street twin, and we have Bonneville T120. These all are in our demo. So just come to visit, it will be a pleasure for us. Thank you, Sujit. Okay, guys, that's all from my side today. And I just took the test ride of this bike. Bahut hi pyari bike hai. City ride ke liye ho, long ride ke liye ho, touring ke liye ho, har cheez ke liye achhi hai ye bike. Aur 900cc ki engine hai, zyada garmi bhi nahi hoti engine, aur bahut hi easily छोटे मोटे हम्स में ऑफ रोड्स में भी निकल जाती है। पिकअप भी बहुत अच्छी है, ब्रेकिंग भी बहुत अच्छी है, कभी एक्सपेक्टेड नहीं था कि इसकी ब्रेकिंग इतनी अच्छी होगी। एंड आई फाइनली थैंक सुजीत फ्रॉम ट्राइम भुवनेश्वर जिसने मुझे ये बाइक आज दिया है विद परमिशन ऑफ मिस्टर डिडवानिया हु इज़ द ओनर ऑफ द शोरूम फॉर टेस्ट राइडिंग दिस बाइक। सो सुजीत एक डाउट रह गया यार, हर इंडियन बाइकर यही जानना चाहता है कि बाइक की एफिशिएंसी क्या है, व्हाट इज़ द फ्यूल इकोनॉमी ऑफ दिस बाइक, प्लीज़ टेल अस। So it's a 900cc machine with 65 PS power. If you will expect fuel efficiency, then everyone will expect like it will come between 22 to 25 anyway. So I will say the fuel efficiency is 30. Can we expect it? Wow, that's great. For a 900cc bike ke liye 30 ka mileage bahut hi badhiya hai. Guys, agar aap soch rahe ho ki 9-10 lakh ke andar koi agar bike leni hai, this is the bike for you.